ना शैम्पू है सो गाइस आप अभी देखते हैं मेरे गर्लफ्रेंड। सो हेलो गाइस व्हाट्सअप वेलकम बैक टू माय चैनल विद माय न्यू वीडियो। आप सभी कैसे, आई होप सब अच्छे होंगे। तो गाइस अच्छे भी क्या बोला तूने होने चाहिए। और गाइस मैं करने वाला हूँ अपनी बहनों के ऊपर प्रैंक, और प्रैंक बहुत मजेदार होने वाला है गाइस। चल झूठा लीजिए मेरे इस वीडियो में आनंद लीजिए और एंजॉय कीजिए इस वीडियो को। और करते हम प्रैंक स्टार्ट। कैमरा सेट करते हैं जब तक वो आने वाले होंगे। 3 बज चुके हैं, स्कूल से आ रहे हैं, स्कूल गए थे सुबह, अभी स्कूल से आ रहे होंगे तो 3 बज चुके हैं, अभी आ रहे होंगे। तब तक वीडियो में कैमरा सेट करता हूँ। A few moments later. सो गाइस करते प्रैंक स्टार्ट। लाते को बहन को रखो तो करते प्रैंक स्टार्ट। देख सकते हो सर्दी का मौसम है, जुकाम हो रहा है मेरे को, इसी का फायदा उठा के मैं कर रहा हूँ अपनी बहन के ऊपर प्रैंक। तू समझा? हाँ नहीं तू समझा नहीं। आप समझ गए होंगे इसको देख के। चलो गाइस करते प्रैंक स्टार्ट। कोमल जाइए बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा साल। हाँ देख दो। आ तो सही, 1 मिनट। कोमल कोमल 1 मिनट था, 1 मिनट था। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। देख हमारा ऊपर हम प्रैंक करेंगे। हाँ ये तो जल्दी देख लेते हैं। हम प्रैंक करेंगे। ठीक है, कौन सा प्रैंक करेंगे तो जाइए। अच्छी ना शैम्पू है सो गाइस आप अभी देखते हैं मेरे गर्लफ्रेंड। धिक्कार है हम पर। तो गाइस अब अगली प्रैंक करना खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। Yeah.